तो गाइस आज मैं कबाड़े से इतना सारा एलईडी बल्ब सिर्फ 5 रुपये में लेके आया हूँ। मैं इसमें से एक को लूँगा और इसमें जितना भी अंदर में कंपोनेंट था मैंने सारे को खोल के बाहर निकाल लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पर एक 10 रुपये वाला डीओबी लाइट लूँगा। तो ये जो हीट सिंक है मैं इसे यहाँ पर स्क्रू से टाइट कर दूँगा। तो गाइस ये देख सकते हैं मैंने टाइट कर दिया है। उसके बाद जो ये हमारा हीट सिंक है मैं यहाँ पर इस वाले एलईडी बल्ब में फिट कर दूँगा। तो इसके बाद जो ये हमारा वायर बचता है तो मैं यहाँ पर फटाफट से इसको सोल्डिंग कर दूँगा। तो गाइस उसके बाद जो ये डिफ्यूज़र है इसे भी मैं यहाँ पर लगा दूंगा। तो गाइस चलिए अब इसमें पावर दे के देखते हैं। तो आप गाइस आप लोग देख सकते हैं ये हमारा एलईडी बल्ब बहुत ही अच्छे से ग्लो हो रहा है, बहुत ही अच्छा दिखने में लग रहा है। तो गाइस आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।